व्लॉग कैसे हैं आप लोग। सो आज के व्लॉग में हम एक बढ़िया चीज़ करेंगे पेट शॉप जाके। तो चीज़ से पहले हम इनको इनकी फीड दे देते हैं। देख सकते हो भूखे हैं। एंड टैंक में आई नो मतलब बहुत कम फिशेस है अभी। एक गोल्ड फिश, एक गोली और एक ज़ीब्रा डायनोस तो खाने में बड़ी। तो इनको भी अभी फीड दे देते हैं हम जल्दी से। इन्होंने भी कुछ भी नहीं खाया इन्होंने। इतना काफ़ी है काफ़ी। तो अभी थोड़ा ऊपर हो जाओ। तो अभी ये खाते रहेंगे। तो अभी हम ऊपर वाली फिशेस को भी फीड दे देते हैं। तो ये रही हमारी ऊपर की फिशेस। तो इन पे कार्डबोर्ड इसलिए लगाया हूँ, आपको तो पता है अभी ठंडी का मौसम चल रहा है। तो फिशेस एकदम सबको दिख रही है। नहीं रुको, फ्लैश लाइट ऑन कर देता हूँ। तो अभी फ़िलहाल दिख रही है क्या, आई डोंट नो वेदर आपको दिख रही है या नहीं। अभी दिख रही होगी ना, आराम से दिख रही होगी अभी। तो इसमें बच्चे हैं, इसमें बड़ी गप्पीस है। ये मतलब वाइल्ड है, ये वाइल्ड गप्पीस है। ये वाइल्ड गप्पी, इनकी ब्रीड मतलब ये 2 पेयर नहीं, इतने बच्चे दिए थे। सो अभी इनको हमारा चैलेंज है रेस करना है इनको। सो उनको भी रेस करेंगे। तो इनको भी सबसे पहले हम फीड दे देते हैं, ये भी भूखे होंगे। तो इनको डाल दी फीड, देखो खा रहे हैं। और ये बच्चों को भी डाल दी, तो ये भी खाते रहेंगे। सो अभी हम इनको दोनों को भी फीड डाल दिए। तो अभी चलते हैं हमारे बर्ड्स के पास। तो ये रहे हमारे बर्ड्स। तो इनको भी हमने फीड दे दी है। सो इनके लिए ही आज हम केज ला रहे हैं। तो सबसे पहले इनके लिए केज लाने के लिए चलते हैं। तो चलो। सो गाइस अभी हमने इनको भी फीड दे दी, सबको फीड दे दी है। सो नीचे बर्ड्स दिखा रहे, तब थोड़ी आवाज़ आ गई होगी, उसको इग्नोर करना। सो अभी हम इनको भी फीड दे दिया है। सो इनका फिल्टर भी ऑन कर देते हैं फिलहाल। हाँ ऑन कर दिया। अभी फास्ट चल रहा है, मस्त है पूरा। नीचे का मैंने क्लीन कर देगा। सो अभी हम पेट शॉप चलते हैं, हमारे बजिश के लिए केज लाते हैं, क्योंकि केज छोटा है, ब्रीड नहीं कर रहे हैं उसमें वो। सो हम जल्दी से जाते हैं, तो तब तक ले बने रहना। तो गाइस अभी हम जा रहे हैं पिंजरा लेने के लिए। और ये देखो भाई गाड़ी रोक रहा है। आगे पेट शॉप, क्लिनिक होती है यहाँ पेट शॉप। चलो ये रहे जावा फिंचेस कॉकटेल सनकनू शॉप आ गए हैं। ये केज देख रहे हैं लेने के लिए। और इधर देखो पाइनएप्पल कनू, शायद ये पाइनएप्पल कनू रहे, मेरे को उतना नहीं पता है, आप कमेंट में देखो। ये बजीस। तो अभी कौन सा सेलेक्ट कर रहा है? मैं देख रहा हूँ ये ब्लू वाला देखना है। और ये देखो जावा पिंचेस और ज़ीब्रा। पहले वो देखना फिर लेंगे। देखना है। तो फिशेस भी है, लेकिन फिशेस अभी उतना नहीं लाएंगे, हम थोड़े दिन के बाद लाएंगे। अभी हम दूसरे पेट शॉप में जा रहे हैं। वो ज़्यादा बोल रहे थे रेट पिछले का। अभी इधर एक पेट पैराडाइज उधर जा रहे हैं। चलो जाके मिलते हैं। तो गाइस अभी हम फिर से रिवर जा रहे हैं, पेट शॉप पे नहीं जा रहे हैं। और एक भाई है कुछ फिशेस चाहिए, तो वो भी आएंगे हमारे साथ। सब लोग मेरे को देख रहे हैं, ऑकवर्ड फीलिंग आ रही है। कोई नहीं, फलसा होने के बाद वही लोग हमारे घर के पास आके शादियाँ हो जाएगी। पेट शॉप है माई ड्रीम पेट, मतलब हॉस्पिटल में भी ज़्यादा पेट शॉप आ रहे हैं। पहले उसमें नहीं थे, 2-3 थे, ज़्यादा हो गए। एंड पहले इधर डॉग ब्रीड्स कराते थे ऊपर। तो भाई कुछ उनके दोस्त को बात कर रहे हैं, तो इसलिए मैं बंद कर रहा हूँ वीडियो। पेट शॉप में देखेंगे खोल के, करेंगे पेटीएम। सो गाइस अभी हमने केज भी लेके आ गए हैं, देख सकते हो बड़ा केज ही लाए हैं। सो हमने बहुत सारे पेट शॉप गए थे। सो उधर मैं वीडियो इसलिए नहीं बना पाया क्योंकि बैटरी लो थी। तो अभी लेके आके इनको देखो ग्रीन फूड और इनका फूड और पानी रख दिए हैं। देखो मस्त बैठे हैं। ये येलो वाला मेल है, वो वाली फीमेल है। तो इनको जल्दी से हम ब्रीडिंग पे, और भी इसमें हम बहुत सारे लाएंगे इसमें। तो यही खास का हमारा ब्लॉग पसंद आता है लाइक करना, सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों को शेयर कर देना। बाय।